अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का वीडियो है आईफोन 13 प्रो मैक्स का। एक बंदे ने लिया है, ठीक है। वो बोल रहा था ये मोबाइल चार्जिंग काम नहीं कर रहा था। मैंने खोला तो ये निकला। अभी देखो बहुत फनी वीडियो है आज, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को मैं शेयर करूँ। ये देखो मोबाइल का पैनल, देखो पैनल पैनल इसके अंदर तो पैनल भी नहीं है यार एक वाइट कलर के स्क्रीन अंदर भेजा है बस। ये देख, बोर्ड भी नहीं, बोर्ड। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करो।